माँ के पेट से मरघट तक है तेरी कहानी, पग पग प्यारे दंगल दंगल। जहाँ जीवन है वहाँ संघर्ष तो होगा, और जीवन संघर्ष का ही दूसरा नाम है। इस पेड़ को, इस बॉन्साई पेड़ को जब फैलने के लिए जड़ें नहीं मिली तो इसने अपना रास्ता ढूंढ लिया, और यहाँ दरारों में से होते हुए इसने कहीं मिट्टी को चुन लिया और अपने पेड़ को न्यूट्रिशन दे रहा है। और देख सकते हैं आप, नई नई कलियाँ, नए नए पत्ते निकल के आ रहे हैं, लाल रंग, है ना खूबसूरत। माँ के पेट से मरघट तक है तेरी कहानी, पग पग प्यारे दंगल दंगल दंगल।